हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। का जैसा रहेगा आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे फिर से। मैं आपका दोस्त परविंदर सिंह, नया वीडियो लेके आया हूं, वो भी कॉफ़ी के बारे में। यार कॉफ़ी तो आपको सबको पसंद है कि नहीं है, कमेंट करें और बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं सो दैट आपको गैजेट्स मिलते रहे डेली। ये नेस्कैफे की बरिस्ता मशीन है। इसके अंदर सारी कॉफ़ीज बनेंगी, लुंगो बनेगा, कॉफ़ी शॉट्स बनेंगे, आपको कैपुचिनो, अमेरिकानो एंड ब्लैक कॉफ़ी, वाइट कॉफ़ी सब बनेंगी और आपके पास घर बैठे बैठे बनेंगे। और इसको पीने के बाद आपको स्टारबक्स एंड कैफे कॉफ़ी डे सब भूल जाएंगे आप। इसमें 5 मोड्स हैं आपके कॉफ़ी के। आपके इधर से ब्लैक कॉफ़ी बनती है दोनों, इधर से वाइट कॉफ़ी मिल्क वाली, और ये शॉट बनता है। और इसके अंदर बनता क्या होता क्या, इसमें एक बॉक्स है जिसमें आपकी नेस्कैफे ब्लेंड डलती है। सिर्फ यही ब्रांड डलता है क्योंकि ये थोड़े ग्रैनुल्स होते हैं। ये आपका मिक्सिंग करेगा इसमें और ये फाइनली मिक्सिंग करके इसके पीछे वाटर कार भी है जो 1 लीटर का है। एक टर्न में आप 1 लीटर कॉफ़ी बना सकते हैं इजीली। इसमें 1 लीटर वाटर भरा एंड इट कैन वर्क वेरी इजीली। चलो आपको इसकी सारी बना के दिखाते हैं कैसे बनेंगी ये देखिए ब्लैक कॉफ़ी बनने शुरू हो गई है। आई थिंक स्टार्टेड एट 5 सेकेंड्स बैक। पूरा टाइम बताता हूँ कितने देर में कॉफ़ी, एक ब्लैक कॉफ़ी रेडी हो जाएगी आपकी। मिल्क ऑलरेडी है इसमें, सॉरी मिल्क नहीं है इसमें, ऑलरेडी वाटर है इस मशीन में और कॉफ़ी के नेस्कैफे ब्लेंड भी पड़ा हुआ पीछे। ट्रांसपेरेंट ग्लास लिया आपके लिए बिकॉज आपको पता चल सके कि अंदर क्या प्रोसेस हो रहा है। वाओ, ये जो इसमें फ्रॉथ बन रही है ना ऊपर, ये इसकी मशीन खुद बना रही है। पता नहीं ब्लैक कॉफ़ी में आपने कभी फ्रॉथ देखी है नहीं देखी है, अगर आपने घर में बनाई है कभी, बट ये मशीन सारा काम कर देती है। इतनी छोटी सी मशीन है, सारे काम कर रही है। सुपर्ब। डन। पूरी राइट्स ग्रीन होगी, दिस मीन्स एवरीथिंग इज डन। पूरा 1 मिनट लगा कॉफ़ी बनने को और इसको थोड़ा सेटल होना तो पूरा ब्लैक कलर हो जाएगा इसका। सी अभी लाइट्स बंद हो गई हैं, इसका मतलब ये है कि एवरीथिंग हैज कंप्लीटेड। वंडरफुल खुशबू, मतलब पूरा रूम में खुशबू हो रही है कॉफ़ी। अगर आप कॉफ़ी लवर्स हैं तो ये कॉफ़ी मिस नहीं कर सकते आप। इसके बाद इसमें ऑप्शंस भी हैं, आपके शॉट्स भी बन जाते हैं। वो इतना सा शॉट बनेगा। आपको चलो मिल्क वाली बना के दिखाते हैं वो कैसे बनती है। स्टे कनेक्टेड टिल द एंड। अब फ्रेंड्स, मिल्क कॉफ़ी बनाते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, 1 कप में थोड़ा सा मिल्क लेना है, ऑलरेडी माइक्रोवेव कर लेना है सो दैट ये गर्म हो जाए। अराउंड 50 ml के आसपास कैपेचिनो के लेना है। नौ हम इसको कैपेचिनो दबाते हैं। सिंपल। एंड आप देखेंगे इसके अंदर, मैं आपको क्लोजअप से दिखाता हूँ, ये इसके बाद एक फ्रॉथ छोड़ेगा इसमें। सी ये मेन काम है इसका। सी ये मिल्क में पूरी झाग बना देगा। वंडरफुल। मैं कुछ करने का, फ्रॉथ ऑलरेडी इसने बना दी है पूरी। अब अपना काम कॉफ़ी मशीन करेगी उस पर कॉफ़ी डाल के। सी वाओ। आप चाहें तो ऊपर से मिल्क डाल सकते हैं। अगर आपको डिज़ाइन बनाने आता है तो क्रीमी मिल्क लेके ऊपर से फ्लावर भी बना सकते हैं, जैसा बनता है ऑलरेडी। ये तब तक ये बटन दबा रहेगा जब तक आपकी कॉफ़ी रेडी नहीं हो जाती है। ये लाइट नहीं बंद होगी। सी ये कॉफ़ी उतनी नहीं भरता है क्योंकि उसे मालूम है कि ऑलरेडी 50-60 ml मिल्क है नीचे, तो कॉफ़ी उसे, इसको आपको कुछ हिलाने की ज़रूरत भी नहीं है। ये लीजिए, आपकी फॉर्म देखिए कितनी ज़बरदस्त बनकर रही है। फ्रॉथ जो आ रहा है ना इसमें, दैट इज़ ऑल नेचुरली बिकॉज उसने मिल्क पे जो प्रेशर मारा है ना, तो वो, बट ये इट वॉज नॉट फुल क्रीम मिल्क। अगर आप चाहें तो क्रीमी मिल्क ले लें तो उसकी फ्रॉथ और ऊपर तक आएगी। आप लोगों को दिखाने के चक्कर में दूसरा कप कॉफ़ी का पीना पड़ रहा है, बट कॉफ़ी लवर्स हमेशा ये मशीन अपने घर रखना चाहेंगे। इससे तो आपका आई थिंक मंथली बजट भी कम हो जाएगा और आप कॉफ़ी जब मन करेंगे, कैपेचिनो, लुंगो, अमेरिकानो, कोई भी आप घर में बैठे पी सकते हैं। उसकी क्लीनिंग करने में काफ़ी आसान है। इसको यहाँ से खोला है, इसके अंदर बॉक्सेस होते हैं,
ये इंडिकेटर आ गया कि कुछ इशू आ गया, बिकॉज मैंने बॉक्स चला। ये फिल्टर है, इसमें वो है, ये खोल के क्लीन हो जाएगा। उसके बाद ये ऊपर का है, बेसिकली यही थोड़ा सा मिक्सी जो एरिया होता है यही थोड़ा सा जैम होता है। मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कैसे इसे सर्विसिंग करनी है। एंड ये वापस डालते हैं इस इंडिकेटर, ठीक हो गया, बिकॉज इसमें माइक्रो कंट्रोलर लगा हुआ है, तो सब बताता है कि कब क्लीनिंग की जरूरत है, कब पानी खत्म है, सब पता चलता रहता है ऑन द गो। होपफुली फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें।